9 9140 मॉडल है, एक रोम के अंदर। ठीक है, ये वाला 50 तक सेल करते हैं हम। ठीक है, ये चेक कर लीजिएगा। अच्छा इसके बाद ये जो है ये और वो एक ही मॉडल है? ये क्रोम के अंदर आ जाता है, सीरियल चेंज हो जाती है। ये क्रोम के अंदर आ जाता है, वो ई क्रोम के अंदर आ जाता है। ये फर्क क्या है इसका, जरा बताएं। क्रोम जो है इसकी शेयर ये 0.5 पे स्टार्ट होता है, ये क्रोम है। ठीक है, ठीक है, इसकी जरा बिजली की कन्वेंशन जो होती है वो जरा ज्यादा है इसकी जो है, ठीक हो गया। इसलिए ये अप मॉडल है। बाकी इसके अंदर वो लगे हुए एंटी बैक्टीरिया सिस्टम होता है, जिसकी वजह से इसकी जो है ये वाला, अच्छा 1 इसको लाख 4 प्लेटों पे आप चला सकते हैं। ठीक है, क्या बात और है। उसके बाद कूल है, और इसमें हॉट कूल है। ठीक इनकी है, डबल है ये वाला। ये कितनी बिजली लेता है तकरीबन अगर बिजली पे चलाते हैं तो? ये कितने सारे एम्पेयर पे? ये सर 3-4 स्टार्टिंग पे 0 पे स्टार्ट है ये वाला, 5-6 पे जाता है। उसके बाद जो है ये तकरीबन आ जाता है 3-4 एम्पेयर पे। अस्सलाम वालेकुम जी, अगर आप भी शादी किसी बच्ची की कर रहे हैं और आपको प्रॉब्लम है कि जहेज जो है वो हम कहाँ से बनवाएं, जनाब ओवन भी फ्री मिल रहा है, जहेज में ओवन फ्री दे रहे हैं। हमारे साथ भाई मौजूद हैं, इनके सबसे सस्ते पैकेज और सरगोदा की मार्केट में इनका एक नाम है और होलसेल रेट हर चीज तकरीबन मार्केट घूम के आए, ये कहते हैं फिर हमारे पास आए और रेट देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है? ठीक है, अपना नाम बताएं। मोहम्मद सरवर, और अपनी शॉप का? मेहरान इलेक्ट्रॉनिक्स, चेरी बाजार, सरगोदा। ठीक है। अच्छा सर, ओवन भी फ्री दे रहे हैं और माशाल्लाह आपके पास रश भी बड़ा होता है और आपका रेट भी कम है। तो आज हम जनाब जैसे शादियों का सीजन शुरू हो गया है और सरगोदा के लोग जो है ना वो सोच रहे हैं कि हम किस शॉप पे जाएं, तो ये शॉप किस जगह पे है? ये सर ये चेरी बाजार मेहरान इलेक्ट्रॉनिक्स है, बिल्कुल मोतीचूर के साथ ही दुकान है ये वाली। ठीक हो गया। और उसके बाद हमारी दुकान का नाम इसलिए मशहूर है, एक तो सबसे पुरानी दुकान है सरगोदा के अंदर, सबसे पुरानी। दूसरे हमारे रेट जो होते हैं बिल्कुल माकूल है। तीसरा हम जो फ्रिज के साथ ओवन जो है वो कस्टमर को फ्री गिफ्ट करते हैं। अच्छा ओवन फ्री गिफ्ट कर रहे हैं? ओवन फ्री गिफ्ट करते हैं, क्या बात है माशाल्लाह। इसलिए हमारे पास जो है कस्टमर का रश होता है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, तो जरा आज दिखाएं हमें पैकेज जो है आप दे रहे हैं, जरा बताएं हमें जो रेफ्रिजरेटर आपके पास है, फ्रिज है, वो किस साइज में है और उनकी क्या क्या प्राइस है इस वक्त? फ्रिज हमारे पास जो 9101 से लेके 91,999 तक हमारे पास जो है वो मौजूद है स्टॉक के अंदर। ठीक है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास साइड बाय साइड जो फ्रिज है वो भी हमारे पास मौजूद है। और पैकेज जो इसके साथ है ये देखिए, जैसे ये वाला फ्रिज है, कोई भी फ्रिज डॉलर्स का आप लेते हैं इसमें ओवन जो है वो फ्री गिफ्ट करते हैं। अच्छा, ओवन इसमें फ्री गिफ्ट है। ठीक है, सबसे बड़ा फ्रिज जो है या मीडियम है, जरा इनसे यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। ये फ्रिज आपके पास बड़ा बड़ा खूबसूरत, ये अभी नया मॉडल है इसके अंदर। ठीक है, 130 वोल्ट पे ये स्टार्ट है। ठीक है वाला, और उसके बाद 5 ईयर कूलिंग है इसकी। ये बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है, इसमें न्यू मॉडल है ये वाला। ठीक हो गया माशाल्लाह, क्या बात है। इसके साथ भी हम ओवन जो है वो फ्री गिफ्ट करते हैं कस्टमर को। ठीक है, इससे छोटा ले ले, चाहे वो छोटे से छोटा भी ले सकते हैं आप, उसमें भी ओवन जो है आपको गिफ्ट करेंगे साथ। ठीक है, इसके ये जरा बताएं कि ये को बिजली पे कितनी बिजली पीता है? सर इसमें इन्वर्टर लेंगे वो 100 वोल्ट पे स्टार्ट है। अगर इसमें इन्वर्टर नहीं लेते आप, उसके साथ भी सप्लाई लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। अच्छा, ठीक है, 130 वोल्ट पे स्टार्ट है। ये पूरे दिन की 24 घंटे के अंदर एक यूनिट जो है वो भी नहीं लेता ये वाला फ्रिज। ठीक है। ये सर तकरीबन कितने का है फ्रिज? ये कंपनी प्राइस इसकी जो है 1,19,900 रुपए है। ठीक है, और ये मिलेगा आपको डिस्काउंट करके। अगर ओवन साथ लेना चाहते हैं ओवन आपको फ्री देंगे। ठीक है, अगर आप ओवन नहीं लेना चाहते, उसमें डिस्काउंट कराना चाहते हैं, ओवन ऑलरेडी आपके घर पहले पड़ा हुआ है, उसमें आपको डिस्काउंट करके ये मिलेगा 95 का। माशाल्लाह। ये ओवन जो है ये भी इसी कंपनी का होगा? डॉलर्स कंपनी का होगा। ये डॉलर्स कंपनी दे रही है? जी बिल्कुल डॉलर्स। माशाल्लाह। तो मजीद आप दिखाएं जरा, आपके पास ये साइज किस किस साइज के फ्रिज पड़े हैं तो कचहरी बाजार वालों का जरा पता चले। सर ये देखें, हमारे पास जो है सबसे बड़ा साइज है, इसमें 9199 मॉडल है ये वाला। ठीक है सर, इसके अंदर टर्बो फाइन लगा हुआ है, उसके अंदर लेजर लाइट नीचे लगी है, एंटी बैक्टीरिया है इसके अंदर, ये चेक करें माशाल्लाह। ठीक है जी। और उसके बाद इसकी रबड़ उतार के वॉश करके दोबारा लगा सकते हैं। फाइबर शील्ड लगी हुई है ये वाली 1 पीस के अंदर, इसको जंग नहीं लगेगा, नीचे इसमें छुरी वगैरह लगने का खतरा नहीं है। ये वाली चीज चेक करें। ठीक है, प्लेन शीट है ये वाली। और ये टच सिस्टम के अंदर आ गया। अच्छा टच है इसमें? टच सिस्टम है और इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है इसके अंदर। इसको आप सिंगल प्लेट पे चला सकते हैं। अच्छा माशाल्लाह, ये तो बिल्कुल जैसा शीशा है, गिलास तो इसका है। ये टेम्पर्ड ग्लास होता है, ये टूटता नहीं है। इसको मैं आपको चेक भी करवाता हूँ, इसके ऊपर ना लगा के, वो टूटेगा माशाल्लाह। तो मजीद जनाब फिर ये सिंपल मॉडल आ जाता है। इसके रेट नहीं बताया आपने जरा? जी जी,
इसका रेट जो कंपनी प्राइस वो 1,36,900 रुपए है। ठीक है, ये डिस्काउंट करके आपको 24 का मिलेगा अगर ओवन नहीं आप साथ लेना। अच्छा ओवन ये कंपनी है आपकी पहल की? ये डॉलर्स कंपनी। अच्छा डॉलर्स, सॉरी डॉलर्स, ठीक है। इसके साथ भी ये ओवन है, इसके मतलब सब के साथ ओवन दे रहे हैं? छोटे से लेके बड़े तक फुल साइज तक आपको ओवन फ्री साथ दें। तो ये साथ में मजीद जो कोई मीडियम साइज जो होता है नॉर्मल लोग लेते हैं, जी। वो जरा बताएं छोटी फैमिली के लिए जो आपके पास है। हम जो ज्यादातर रेगुलर साइज चलता है वो ये वाला है। ये इसमें मॉडल है, ये ज्यादातर सेल होता है। ठीक है, 9173 मॉडल है इसका, एएस के अंदर है। ठीक है, कंपनी प्राइस इसकी है 92, लेकिन ये डिस्काउंट करके हम देते हैं 82 का। 82 का, ठीक है। और इसके बाद इससे छोटे भी पड़े हैं? ये इससे छोटा मॉडल ये वाला आ गया, 9140 मॉडल है, एक क्रोम के अंदर। ठीक है, ये वाला 50 तक सेल करते हैं हम। ठीक है, ये चेक कर लीजिएगा। अच्छा, इसके बाद ये जो है ये और वो एक ही मॉडल है? ये क्रोम के अंदर आ जाता है, सीरियल चेंज हो जाती है। ये क्रोम के अंदर आ जाता है, वो ई क्रोम के अंदर आ जाता है। ये फर्क क्या है इसका, जरा बताएं। क्रोम जो है इसकी शेयर ये 0.5 पे स्टार्ट होता है, ये क्रोम है। ठीक है, ठीक है, इसकी जरा बिजली की कन्वेंशन जो होती है वो जरा ज्यादा है इसकी जो है। ठीक हो गया, इसलिए ये अप मॉडल है। बाकी इसके अंदर वो लगे हुए एंटी बैक्टीरिया सिस्टम होता है, इसकी वजह से इसकी जो है सेल वो जरा ज्यादा। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि जो जहेज पैकेज है उसमें ज्यादातर घरों में जो पैकेज बनता है उसमें क्या क्या चीजें हैं आपके पास मजीद? उसमें ज्यादातर जो है फ्रिज सेल होता है, सबसे मेन जो चीज होती है फ्रिज होता है। उसके बाद दूसरे नंबर पे एसी होता है जिसके अंदर वॉशिंग मशीन होती है, और उसके बाद इसमें ओवन आ जाता है, एलईडीज आ जाती है। ठीक है, बाकी अपनी मुताबिक जो होता है, किसी का कुछ कम चीजें होती है, फिर ज्यादा चीजें होती है। ठीक हो गया। इसमें आपके पास ये वॉशिंग मशीन जो मौजूद है, ये जरा इनके बारे में बता दीजिएगा। ये वॉशिंग मशीन जो आ जाती है ये डबल के अंदर है, डॉलर्स कंपनी की है। ये देख लें, 6550 मॉडल है ये वाला। इसके साथ ही ड्रायर आ जाता है। ये शॉवर वॉश के अंदर होती है। ठीक है, ये चेक करें, ये साइड से पानी लगाएगी कपड़ों के अंदर, ये शॉवर वॉश है। ठीक है, और उसके बाद इसकी 10 साल जो मोटर की वारंटी, डबल मोटर होती है इसके अंदर। ड्रायर की अलग मोटर है, वॉशिंग की अलग मोटर है। ठीक हो गया। और ये तो इसकी प्राइस क्या है? ये आप मिलोगे आपको 33 की। ठीक है, और इसके बाद ये एक मॉडल दूसरा नया मॉडल अभी है, 6580 मॉडल है इसका। ठीक है, WFL, ये मिलेगा आपको 34 का। ठीक है, और इसमें सिंगल में भी पड़े हैं आपके पास? ये सिंगल में मिल जाएगी। सिंगल तो में आपको क्योंकि सीजन आ गया, सर्दी का शुरू हो जाएगा, तो ड्रायर जो सिंगल में है जरा वो भी दिखा दें। जी आएंगे, क्योंकि सर्दियों में सीजन जैसे शुरू होता है लोग डबल नहीं मिलते, सिंगल होती है, तो वो जरा पता चल जाए कि। ये सर इसमें मॉडल आ जाता है 72 WFL, ये सिंगल में आ गई सर। ठीक है, इसमें 6000 मॉडल ड्रायर आता है, और उसके बाद इसमें 60-80 मॉडल आता है ड्रायर में, वो छोटे साइज में होते हैं। इसमें ये 900 ड्रायर है, ये चेक कर लीजिए, ये बड़ा साइज है ये वाला। अच्छा, इनकी क्या प्राइस है? ये मेरे ख्याल में ये जो है ये ड्रायर है, ये सर वॉशिंग है। सॉरी वॉशिंग है। ठीक है, ये ड्रायर सिंगल मतलब है, सिंगल में। जी ये ड्रायर आ गया, बड़ा साइज में ड्रायर है। इतना बड़ा साइज ड्रायर का किसी भी कंपनी को, कोई भी कंपनी नहीं बनाती इतना बड़ा साइज। तो इनकी जो गारंटी 10 साल की इसकी सर वारंटी, मोटर की 1 साल इसके पोर्ट्स की वारंटी होती है। ऐसे ये ड्रायर की वारंटी है 10 साल, मोटर की वारंटी है 1 साल इसकी पोर्ट्स की वारंटी है। तो इनकी क्या प्राइस है इसकी वॉशिंग की? वॉशिंग मशीन की प्राइस वैसे रिटेल तो इसकी 29,000 रुपए, लेकिन हम देते हैं डिस्काउंट करके 20,500 रुपए की। ठीक है, उसी तरह ये ड्रायर की कीमत है, ये भी 29,900 रुपए, ये डिस्काउंट करके हम देते हैं 24,500 रुपए का। माशाल्लाह। इसके बाद आपके पास जूसर मशीन वगैरह काफी पड़ी हैं वैरायटी। और मशीन आ गई, उसके बाद ओवन वगैरह डॉलर्स के पड़े हुए हैं, काफी वैरायटी है हमारे पास, स्टॉक काफी। ओवन स्टार्ट रेट जो है आपके पास? ओवन स्टार्ट रेट जो है ये हम देते हैं, ये वाला MD 15 मॉडल है ये वाला, ये 13,800 रुपए का है। ठीक हो गया। तो ये ओवन जो है इसकी कितनी मतलब है ये एम्पेयर लेता है? ओवन जो है ये 700 वाट लेता है ये वाला। अच्छा, ये 700 वाट है? ये 700 वाट, ये तो बिल्कुल थोड़ी सी, बिल्कुल कम बिजली लेता है। बाकी कंपनी को जो मेरा ख्याल वो लेते हैं, कोई 900 वाट लेता है, कोई 1200 वाट लेता है, लेकिन ये जो है ये 700 वाट पे स्टार्ट है। ठीक, आजकल सोलर लोगों ने लगाया हुआ है, सोलर चूल्हे जो हॉट प्लेट है वो बड़ी लोग ले रहे हैं। जी वो भी है। तो उसका रेट स्टार्ट रेट क्या है आपके पास? स्टार्ट रेट आपको मिल जाएगा 4500 रुपए से लेके, हमारे पास जो अच्छे वाली है वो 11,000 रुपए तक है। अच्छा, 4500 से 11,000 तक? 11,000 रुपए तक। तो कितने वाट की वो होती है? वो सर होती है 3500 वाट की, वो 100 वाट से स्टार्ट होती है, 3500 वाट तक जाती है वो। ठीक हो गया। साथ में AC आजकल जैसा सोलर लगा हुआ है, AC की बड़ी डिमांड है। सर ये AC है, फिर इसका डॉलर्स का
पावरकॉन एक्स मॉडल है ये वाला, इसके रेट बड़ा माकूल कंपनी ने दिया हुआ है। ये 1.5 टन का है जी 1.5 टन का सर। ठीक है। ये कितने प्लेट में? ये सर 1,28,000 रुपए का मिलेगा ये वाला। अच्छा 1 लाख। इसको 4 प्लेटों पे आप चला सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद कूल है और इसमें हार्ड कूल है, ठीक है। इनके डबल है ये वाला। ये कितनी बिजली लेता है तकरीबन अगर बिजली पे चलाते हैं तो? ये सर पे ये सर 3-4 स्टार्टिंग पे 0 पे स्टार्ट है ये वाला, 5-6 पे जाता है। उसके बाद जो है ये तकरीबन आ जाता है 3-4 एम्पेयर पे, 2 पे 3-4 एम्पेयर पे। वो कमरे का होता है ना, कमरा बड़ा होगा जाहिर बात है 3-4 एम्पेयर पे चलेगा। छोटा कमरा होगा उसमें ये होता है कि फिर वो 2-2.5 एम्पेयर पे आ जाता है। ठीक हो गया। इसमें जो छोटा एसी है 1 टन के अंदर। अच्छा जी, ये 1 टन के अंदर पड़ा है सर। इसकी क्या प्राइस है? ये सर 1,05,000 रुपए का है। अच्छा 1,05,000 का, मतलब ये सोलर पे चला सकते हैं? जी सोलर पे चला सकते हैं। 4 प्लेट पे आप चला सकते हैं 580। तो सर लास्ट में दोस्तों को नंबर बता दीजिए अगर कोई आना चाहे दुकान का, एक बार नाम में और नंबर। जी चेरी बाजार सरगोदा मेहरान इलेक्ट्रॉनिक्स, और उसके बाद 0300 8600 500 नंबर है ये वाला। जी जी सर बहुत शुक्रिया। लें जी दोस्तों, अगर आपने कोई भी चीज़ लेनी है तो माशाल्लाह आप फिरें, आप आएंगे इधर ही, क्योंकि इनका रेट ही बहुत माकूल है। और नंबर स्क्रीन पर मौजूद है इनका, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। अभी चाहते हैं इजाज़त, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।